अगर दो अलग अलग जानवरों को आपस में मिला दिया जाए तो बड़े खतरनाक दिखते हैं। आए देखते हैं। जेब्रा प्लस साउंड। हाथी प्लस कछुआ। शेर प्लस गोरिल्ला। लास्ट वाला तो बहुत ही खतरनाक है। उसे देखने से पहले प्लीज हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लो। जिराफ प्लस पेलिकन चिड़िया।